वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राकेश बट एम्पियर। फ्रेंड्स, आज सैटरडे है। आज 5 मार्च 2022 माने मार्च 2022 का फर्स्ट सैटरडे है और हम हाजिर हो चुका हूँ उलुबेरिया पेड मार्केट में। और इस मार्केट में आज क्या क्या बर्ड्स का कलेक्शन है वो दिखेंगे और क्या प्राइस चल रहा है वो भी आप लोग को दिखाएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। फिर मिलेंगे कुछ नया वीडियो लेकर नया टॉपिक के साथ। तब तक बाय बाय फ्रेंड्स।